Welcome back, students. Now, in this session, we will discuss about that whatever components I have told you for the process of photosynthesis, are these really necessary for the process or not? Which are the conditions necessary for photosynthesis? These are, first, you need sunlight, right? You need sunlight, then chlorophyll pigment, then carbon dioxide and water. These are the four main components which undergo the reaction of photosynthesis. Now, what if any one of this will not take part in the process of photosynthesis? Will the product, what the product was forming? The product which was forming, that is glucose, and which converts into the starch, ye form hoga ya nahi? That we have to search. How to search? For that we have to do some experiments. Kitne? Char. Har ek ke liye ek ek. On what basis we will do those experiments? Those experiments are based on the presence of starch. Kyunki when the iodine react with the starch, that time it gives dark blue ya fir black color ke spots. It gives the dark blue black color spots on the part wherever it is present. You can take the you can taste, or you can conduct this taste of starch and iodine on the cut potato slices also. You can do it with the flour also. Flour matlab jo aata hota hai, thoda sa test tube mein liya humne, usme few milligram flour liya, usme thoda sa pani dala, usko mix kiya acche se, and after mixing, if you will add iodine into it, it will be converted into the blue black color solution. What that color indicates? That color indicates that whichever sample you have taken, whichever, chahe aapne potato liya hai ya koi aata liya hai ya jo bhi liya hai aapne, that contain the starch. Ye starch ki test hoti hai. But ye jo test hai wo hume kaha pe apply karni hai? On these four points, four components. Because when we are checking whether each of this component is necessary or not, that time it will directly affect on the production of the starch in that leaf surface. So let's start one by one. पहले हमें एक काम करना पड़ेगा, एक पॉटेड प्लांट लेना पड़ेगा. फर्स्ट वी गो फॉर सनलाइट. बहुत ध्यान से सुनना, ये काफी इंपॉर्टेंट है. व्हेन वी हैव टू स्टार्ट द एक्सपेरिमेंट फॉर चेकिंग वेदर द सनलाइट इज नेसेसरी फॉर द प्रोडक्शन ऑफ स्टार्च, दैट इज फॉर द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, वी हैव टू टेक वन पॉटेड प्लांट. एक छोटा सा पॉट विथ सीड्स, अ पॉट, ओके, उसमें हमें एक लीफ सिलेक्ट करना है. बट बिफोर वी स्टार्ट विथ दैट, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू कीप दिस पॉट इनटू द डार्क फॉर 3 to 4 days. कितने? 3 to 4 days. क्यों? बिफोर वी स्टार्ट एक्सपेरिमेंट डार्क में रखना है. क्यों? प्रीवियस सेशन में मैंने बताया कि लीव्स जो खाना ग्लूकोज प्रोड्यूस करते हैं वो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं, राइट? व्हेन वी विल कीप इट इनटू द डार्क, दैट टाइम दे विल नॉट अंडरगो द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. ये हमें पता है, हमें प्रूव करना है. तो उस 3-4 डेज की ड्यूरेशन में हमें क्या करना है? व्हाट द प्लांट विल डू, व्हाट यू स्टोर स्टार्च मटेरियल विल बी देयर, इट विल बी यूज्ड अप बाय द प्लांट कंप्लीटली. जितना भी स्टोर किया हुआ स्टार्च है वो पूरा यूज कर लेंगे अपने सर्वाइवल के लिए. उसके बाद
प्लांट को बाहर निकालो, ठीक है, वो डार्क रूम से बाहर निकालो और कोई एक अच्छा सा लीफ सिलेक्ट करके उसके सेंटर में एक एल्यूमिनियम फॉइल को बांध। व्हाट यू हैव टू अप्लाई? एल्यूमिनियम फॉइल। क्यों? एकदम अच्छे से बांधनी। अच्छे से बांधनी मतलब क्या, पूरा ऐसा रैप नहीं करना है उसे। अगर ये लीफ लैमिना है तो जेंटली उसको कवर करना है, इतना भी जेंटली कवर नहीं करना कि सनरेज कैन एंटर फ्रॉम हियर एंड देयर, नहीं। उनकी जो एजेस है, सपोज ये लीफ सरफेस है और आपने इस बीच के पोर्शन में लगाया है, तो इस साइड से और इस साइड से आप पिन लगा सकते हो, अंडरस्टैंड, सो दैट सनरेज विल नॉट एंटर इनसाइड, क्लियर। उसके बाद आपको इसको 3 to 4 days अगेन सनलाइट में रखना है। क्यों? क्योंकि विद द हेल्प ऑफ सनलाइट दीज लीव्स विल प्रोड्यूस देयर फूड बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। बट ये जो पार्ट है, ये पार्ट हमने एकदम अच्छे से कवर करके रखा है जिस पे सनलाइट नहीं पहुंच रहा है, ओके, इट्स नॉट द रेज आर नॉट एबल टू रीच टू द पार्ट बिलो दिस फॉइल। 4 दिन हो गए, इसको कट करो, प्लक इट, निकाला, देन बॉइल द लीव इन हॉट वाटर। बॉइल करेंगे तो हॉट ही वाटर रहेगा, सिंपल। क्यों? ताकि जो इपिडर्मिस है, सेल्स का जो आउटर लेयर है, इपिडर्मिस है, वो जो है वो लूज हो जाए, अंडरस्टैंड, इट विल ब्रेक आउट एंड बिकम सॉफ्ट। उसके बाद क्या करना है, देखो, उसके बाद हमें एक बड़ा सा बीकर लेना है, उसमें भरना है हमें पानी, राइट, इसको करना है हमें बॉयल विद द हेल्प ऑफ अ गैस बर्नर, ओके, ये हो गया आपकी फ्लेम, ये आपका पानी बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी हमें एक छोटा बीकर लेना है, छोटा बीकर लेके इसमें क्या डालना है हमें, अल्कोहल, क्या डालना है हमें, अल्कोहल, और ये जो लीफ है ना वो हमें इसमें ऐसे डालना है। सी व्हेन यू विल प्लक द लीफ दैट टाइम ओनली यू रिमूव द फॉइल, वरना रिमूव द फॉइल देन बॉइल इनटू द हॉट वाटर सो दैट एपिडर्मिस विल बी ब्रेक एंड सेल बिकम सॉफ्ट। देन टू रिमूव द एक्सेस ऑफ क्लोरोफिल फ्रॉम द प्लांट्स लीफ We have to boil it into the alcohol. अभी alcohol में boil करना था तो इतना सब जुगाड़ क्यों किया? Because alcohol is highly inflammable. If we directly hold this beaker on the flame, it will catch the fire. So हमें boil भी तो करना है और fire भी नहीं होनी देनी है, so better you take a bigger beaker, ठीक है, काफी बड़ा लिया है मैंने size में, उसमें एक छोटा, उसमें पानी डालो, नीचे से उसको heat करो, ये पानी boil होने लगेगा, उस boil वॉटर में आप ऊपर से टोंग की हेल्प से या फिर होल्डर से दूसरा बीकर पकड़ो, उस बीकर में हमने डाला हुआ है अल्कोहल, व्हेन दिस वॉटर विल स्टार्ट टू बॉइल इट अल्टीमेटली होल्ड दिस स्मॉल बीकर, दिस विल हीट दिस स्मॉल बीकर, एंड जब ये बीकर हीट हो जाएगा तो अल्टीमेटली अल्कोहल भी हीट हो जाएगा, जब अल्कोहल हीट हो जाएगा कंटिन्यूली इट स्टार्ट टू बॉइल, एंड वेन वी हैव होल्ड दिस लीफ इन टू दिस बॉइलिंग अल्कोहल दैट टाइम जो बचे कुछ क्लोरोफिल पिगमेंट्स थे वो भी क्या हो जाएंगे फ्री हो जाएंगे, निकल जाएंगे वहां से, दैट इज व्हाट द रोल ऑफ अल्कोहल इज। हो गया, अभी बॉइल करने के बाद आपको लेनी है एक बड़ी सी पेट्री प्लेट, ओके, इसमें भी आपको डालना है हॉट वॉटर, और ये जो लीफ हमने बॉइल किया है वो आपको इसमें डालना है, ठीक है, यू हैव टू वॉश इट, वॉश विथ हॉट वॉटर, ओके, क्यों? क्योंकि जब आप इसको अल्कोहल में बॉइल करोगे तो इसका पूरा जो क्लोरोफिल पिगमेंट्स है वो निकल जाएगा, सो इट फ्रॉम ग्रेन इट बिकम
इधर व्हाइटिश और पेल इन कलर बट ग्रीन नहीं रहेगा. तो इन दैट कोर्स व्हेन द क्लोरोफिल पिगमेंट्स आर गेटिंग रिमूव फ्रॉम दैट इट मे बी अटैच टू समवेयर ऑन द लीफ सर्फेस. तो उसको क्लीन करने के लिए हमें इसको फिर से हॉट वाटर में वॉश करना है. उसके बाद हमें क्या करना है, अगेन यू हैव टू टेक वन पेटी प्लेट ओके एंड इन दैट, अभी ये साइड में नहीं निकालती हूँ, इन दैट यू हैव टू प्लेस योर लीफ. थोड़ा सा ये बहुत ही अभी सॉफ्ट और ऐसा मरा हुआ हो गया होगा, सो यू हैव टू हैंडल इट वेरी केयरफुली वेरी जेंटली. यू हैव टू मेक इट फ्लैट, इम्फ्लैटेड करना है आपको, उसको फ्लैट करना है एंड विथ द हेल्प ऑफ ड्रॉपर ओके यू हैव टू put some drops of iodine on that leaf. ये क्या है आपका dropper, ये क्या डाल रहे हो आप डाल रहे हो iodine के drops. And you have to observe first. After that क्या notice करोगे आप, ये जो आपका leaf बना हुआ है ना, इसमें ये जो portion था जो आपने cover किया हुआ था That is not converted into blue-black color, but ये जो remaining part था that has developed the blue-black color spots or patches, except this part. क्यू why? Do you remember something? ने यहाँ पे क्या किया, उस portion को हमने aluminium foil से पूरा wind up करके रखा था, ढक के रखा था ताकि sunray जो है वो इस पे ना पहुंचे. तो ये जो पार्ट था, ये आगे वाला और ये पीछे वाला, दैट पार्ट हैज ओनली एबल टू प्रोड्यूस द, और उसी पार्ट में हमें स्टार्च मॉलिक्यूल्स मिल रहे हैं. क्यों? क्योंकि वही पार्ट हमें ब्लू ब्लैक कलर के स्पॉट्स या कलर दिखा रहा है. इसका दूसरा मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि द पार्ट ऑफ द लीव वेयर सनरेज कैन रिच कैन ओनली एबल टू प्रोड्यूस द स्टार्च, मीन्स फर्स्ट ग्लूकोज देन स्टार्च. But the part of the leaf which was covered with the foil, ultimately which was not getting sunlight, was not able to produce the glucose molecule. That is why the test of starch with iodine not giving you any color, any patch on that portion. So, ये पूरा जो एक्सपेरिमेंट है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि सनलाइट इज एक्सट्रीमली एसेंशियल फॉर द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. अगर सनलाइट ही नहीं है तो वहां पे फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, मतलब वहां पे स्टार्च मॉलिक्यूल्स प्रिपेयर नहीं होंगे, ग्लूकोज नहीं प्रोड्यूस होगा. समझ में आया, आर यू गेटिंग व्हाट वॉज द एम ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट एंड वी हैव डन इट. नाउ there are three more experiments, one for chlorophyll, for carbon dioxide and for water also. These three experiments we will see in the next session, but till that time aapko ye pura experiment aapke book se read karna hai taki each these step has its own importance. ki humne foil kyun wrap ki, fir boil kyun kiya humne usko water mein, fir water mein boil karne ke baad fir se alcohol mein kyun boil kiya, फिर से उसको हॉट वाटर में क्यों वॉश किया एंड व्हाई डिड वी कैरी आउट द टेस्ट ऑफ आयोडीन. ऑल दीज थिंग्स यू रीड एंड राइट अकॉर्डिंग टू द स्टेप्स अलोंग विद नाइस डायग्राम. मेरी नाइस है, आई डोंट मीन दैट, बट बेटर देन दिस एंड आई नो यू कैन ड्रॉ इट वेल. क्लियर? सो कीप ऑन स्टडिंग, ड्रॉ एवरीथिंग, राइट द पॉइंट्स एंड प्लीज सेंड मी. क्लियर? If you are sending me the pics so that I can understand whatever I am teaching, you all are getting that. Otherwise, I will feel that you are not understanding. जो मैं सिखा रही हूँ आपको समझ में ही नहीं आ रहा है, इसलिए आप नहीं लिख रहे हो, इसलिए आप नहीं points बना रहे हो. Clear? So you do all these things, and in the next session we will talk about the rest of the experiments. Thank you.